मेरे प्रभु राम जय जय राम। राम ही राम जय जय राम। मोहे उपदेश दीन्ह गुरनी का, प्रजा सचिव सम्मत सब ही का। मातु उचित धर आय सुदीन्हा, अवश्य शीस धरि चाहूं कीन्हा। गुरु जी ने मुझे बहुत भला उपदेश दिया, जो प्रजा मंत्री आदि सब ही से सम्मत है। फिर माता जी ने भी उचित आज्ञा दी है, उसे सिर पर अवश्य धारण करके मैं वैसा ही करना चाहता हूँ। गुर पितु मातु स्वामी हित बानी, सुनि मन मुदित करिए भली जानी। उचित के अनुचित किए विचारू, धर्म जाई सिर पातक भारू। गुरु, पिता, माता, स्वामी और मित्र की वाणी सुनकर उसे अच्छी जानकर प्रसन्न मन से करना चाहिए। उचित अनुचित का विचार करने से धर्म का नाश होता है, वह सिर पर पापों का बोझ होता है। तुम तो देहु सरल सिख सोई, जो आचरत मोर भल होई। यद्यपि यह समुझत हूँ नीके, तदपि होत परितोष न जी के। आप सब मुझे वही सरल सीख दे रहे हैं जिसके आचरण करने से मेरा भला हो। यद्यपि मैं यह बात भली प्रकार समझता हूँ, तो भी मेरे जी में संतोष नहीं होता। अब तुम विनय मोरि सुन लेहू, मोहे अनुहरत सिखावन देहू। उतरु देऊँ क्षमब अपराधु, दुखित दोष गुण गण ही न साधु। अब आप लोग मेरी प्रार्थना सुनिए, फिर मुझे उचित शिक्षा दीजिए। मैं उत्तर देता हूँ, इस अपराध को क्षमा करना, क्योंकि साधु पुरुष दुखियों के दोष और गुणों को नहीं गिनते। पितु सुर पुर सिए राम बन, करन कहु मोहिराज। एहि ते जानहु मोर हित, कै आपन बढ़ काज। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। पिताजी स्वर्ग में हैं और श्री सीताराम जी वन में हैं। आप मुझे राज करने के लिए कह रहे हैं, इसी में आप मेरा कल्याण समझते हैं अथवा अपना बड़ा काम। हित हमार सिय पति सेवकाई, सो हरि लीन्ह मातु कुटिलाई। मैं अनुमान दीख मन माही, आन उपाय मोर हित नाही। मेरा भला तो सीतापति श्री रामचंद्र जी की सेवा में है, उसे माता की कुटिलता ने छीन लिया। मैंने अपने मन में भली प्रकार समझ लिया कि दूसरे किसी उपाय से मेरा भला नहीं है। शोक समाज राज के ही लेखें, लखन राम सिया बिनु पद देखें। बादि बसन बिनु भूषण भारू, बादि बिरति बिनु ब्रह्म विचारू। लक्ष्मण जी और राम जी तथा जानकी जी के चरणों के देखे बिना शोक समाज रूप यह राज्य किस गिनती में है। जैसे वस्त्रों के बिना गहनों का बोझ वृथा है और ब्रह्म ज्ञान के बिना वैराग्य वृथा है। सरुज शरीर बादि बहु भोगा, बिनु हरि भगति जाए जप जोगा। जाए जीव बिनु देह सुहाई, बादि मोर सब बिनु रघुराई। रोगी शरीर के लिए भोग बहुत भोग व्यर्थ है। हरि भक्ति के बिना जप और योग वृथा हैं। जीवन के बिना सुंदर देह वृथा है। वैसे ही श्री राम जी के बिना तो मेरा सब कुछ व्यर्थ है। जाऊँ राम पही आय सुदेहू, एक ही आँक मोर हित एहू। मोहि नृप करि भल आपन चहू, सोऊ स्नेह जड़ता बस कहू। मुझे आज्ञा दीजिए
कि मैं श्री रामचंद्र जी के पास जाऊं। इस एक ही बात में मेरा कल्याण है। मुझे राजा बनाकर अपना भला चाहते हैं, सो आप स्नेह और अज्ञान के वश कह रहे हैं। कैकई सुअ कुटिल मति, राम विमुख गत लाज। तुम चाहत सुख मोह बस, मोहि से अधम के राज। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। कैकेयी के पुत्र कुटिल बुद्धि, राम विमुख और लाजहीन मुझसे अधम के राज्य से आप सुख की इच्छा मोह के वश ही करते हैं। कहूँ साँचु सब सुनिपति आहू, चाहिए धर्मशील नर नाहू। मोहे राज हठ देहु जब ही, रसात रसातल जाय है तब ही। मैं सत्य कहता हूँ, आप सुनकर विश्वास करें कि राजा धर्मात्मा ही होना चाहिए। मुझे हठ करके ज्यों ही राज्य देंगे, त्यों ही पृथ्वी रसातल को चली जाएगी। मोहि समान को पाप निवासु, जेहि लग सिय राम बनवासु। राय राम कहूँ कानन दीन्हा, बिछुरत गमन अमरपुर कीन्हा। मेरे समान कौन सा पाप आत्मा है कि जिसके कारण श्री सीताराम जी वनवासी हुए। राजा ने राम जी को वनवास दिया और उनके बिछुड़ते ही स्वर्ग सिधार गए। मैं सठ सब अनरथ कर हेतु, बैठ बात सब सुनऊं सचेतु। बिनु रघुबीर बिलो की अबासु, रहे प्राण सही जग उपहासु। और मैं शठ जो अनर्थों की जड़ हूँ, सावधान बैठा सब बातें सुन रहा हूँ। बिना रामचंद्र जी के घर को देखकर भी यह प्राण संसार की हंसी सहते ठहरे हुए हैं। राम पुनीत विषय रस रूखे, लोलुप भूमि भोग के भूखे। कहाँ लगी कहों हृदय कठिनाई, निदर कुलिस जेहि लही बढ़ाई। यह राम जी के विषय से उदासीन है, लोभी, भूमि और भोग के भूखे हैं। मैं अपने हृदय की कठोरता कहाँ तक कहूँ, जिसने वज्र की कठोरता का भी निरादर कर बढ़ाई पाई है। कारण ते कारज कठिन होहि, दोष नहीं मोर। कुलिस अस्थितें उपलतें, लोह कराल कठोर। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। कारण से कार्य कठोर होता है, इसमें मेरा दोष नहीं है। हड्डी से वज्र और पत्थर से लोहा अधिक भयंकर और कठोर होता है। कैकेयी भव तनु अनुरागे, पांवर प्राण अघाई अभागे। जौं प्रिय बिरह प्राण प्रिय लागे, देखब सुनब बहुत अब आगे। कैकेयी से उत्पन्न शरीर से प्रीति करने वाले यह नीच प्राण पूर्ण अभागे हैं। जो प्रिय का वियोग भी प्राणों को प्यारा लगा, तो यह आगे बहुत देखेंगे और सुनेंगे। लखन राम सिय कहूँ बनु दीन्हा, पठै अमरपुर पति हित कीन्हा। लीन्ह विधवपन अपजस आपू, दीन्हु प्रजहि शोक संतापू। राम, लक्ष्मण और सीता जी को वन दिया, देवलोक भेजकर पति का हित किया, स्वयं वैधव्य और अपयश लिया, प्रजा को शोक व दुख दिया। मोहि दीन्ह सुख सुजस सुराजू, कीन्ह कैकई सब कर काजू। एहि तैं मोर काह अब नीका, तेहि पर देन कहु तुम टीका। मुझे सुख, सुंदर यश और उत्तम राज्य दिया,
कैकेयी ने सब का काम कर दिया, इससे बढ़कर मेरा भला अब और क्या होगा। उस पर भी आप लोग मुझे राज तिलक देने को कह रहे हैं। कैकेयी जठर जन्म जग माही, यह मोहि कहाँ कछु अनुचित नाही। मोरी बात सब विधि ही बनाई, प्रजा पांच कत करहु सहाई। कैकेयी के गर्भ से जन्म लेकर संसार में यह मेरे लिए कुछ भी अनुचित नहीं है। मेरी सब बात तो ब्रह्मा जी ने बना दी है, फिर उसमें प्रजा और पंच क्यों सहायता करते हैं। ग्रह ग्रहित पुनि बात बस, तेहि पुनि बीछी मार। तेहि पियाइए बारुनी, कहूँ काह उपचार। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। जो कुग्रहों के वश बात रोगी और बिच्छू के डंक का मारा हुआ हो और फिर मदिरा और पिला दी जाए तो कहिए कैसा इलाज हो। कैकेयी सुवन जोग जग जोई, चतुर बिरंच दीन्ह मोहि सोई। दशरथ तनय राम लघु भाई, दीन्ही मोहि विधि बादि बढ़ाई। जगत में कैकेयी के पुत्र के योग्य जो था सो चतुर ब्रह्मा जी ने मुझे दिया, पर दशरथ जी का पुत्र व राम का छोटा भाई होने की बढ़ाई ब्रह्मा जी ने मुझे वृथा ही दी। तुम सब कहु कढ़ावन टीका, राय रजायसु सब कहनी का। उतरु देऊँ केहि विधि केहि केही, कहु सुखेन जथा रुचि जेही। आप सब राज तिलक कराने को कहते हैं, राजा की आज्ञा सबको भली है। मैं किस प्रकार से किस किस को जवाब दूं, जैसी रुचि जिसकी हो सब सुख से कहें। मोहि कुमातु समेत बिहाई, कहु कही के कीन्ह भलाई। मोह बिनु को सचराचर माही, जेहि सिय राम प्राण प्रिय नाही। कुमाता समेत मुझे छोड़कर कहो कौन कहेगा कि यह भला किया गया। चर और अचर जीवों में मेरे सिवाय ऐसा कौन है जिसे श्री सीताराम जी प्राण प्यारे नहीं हैं। परम हानि सब कह बड़ लाहू, अदिन मोर नहीं दूषण काहू। संशयशील प्रेम बस अहू, सबुई उचित सब जो कछु कहू। जो बड़ी हानि है उसी में सबको बड़ा लाभ समझ पड़ता है। यह मेरा कुसमय है, किसी का दोष नहीं। आप सब लोग संशय, शील और स्नेह के वश में हैं, जो कहें सब उचित है। राम मातु सुठि सरल चित, मोह पर प्रेम विशेष। कहई सुभाय स्नेह बस, मोरी दीनता देख। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। श्री राम जी की माता बड़ी सरल हृदया हैं, उनकी मुझ पर अधिक प्रीति है, अतः स्वाभाविक स्नेह वश मेरी दीनता देखकर वे ऐसा कहती हैं। गुर विवेक सागर जग जाना, जिन्हें विश्व कर बदर समाना। मोह कह तिलक साज सज सो, भय विधि विमुख विमुख सबको। गुरु जी ज्ञान के समुद्र हैं, यह सब संसार जानता है। जिन्हें सब जगत हाथ में लिए हुए बेर के समान है, वे भी राज तिलक के लिए साज सजा रहे हैं। विधाता के प्रतिकूल होने से सब विमुख हो जाते हैं। परिहरि राम सीय जग माही, को न कहे मोर मत नाही। सो मैं सुनब सहब सुख मानी, अंतहु कीच तहाँ जहाँ पानी। जगत में सीता जी व राम जी को छोड़कर और कोई यह नहीं कहेगा कि इसमें मेरी सलाह नहीं है।
मैं उसे सुख मानकर सुनूंगा और सहूंगा, क्योंकि अंत में कीच वहीं होती है जहाँ पानी होता है। डर न मोहि जग कहि के पोचू, परलोकहु कर नाहिन सोचू। एकई उर बस दुसह दबारी, मोहि लगी भेसिय राम दुखारी। इस बात का मुझे डर नहीं है कि संसार मुझे नीच कहेगा, और परलोक की भी मुझे चिंता नहीं है। ये एक भारी जलन मेरे हृदय में है कि मेरे कारण सीता जी व रामचंद्र जी दुखी हुए। जीवन लाहु लखन भल पावा, सब तज राम चरण मन लावा। मोर जन्म रघुबर बन लागी, झूठ काह पछताऊं अभागी। जीने का उत्तम लाभ तो लक्ष्मण जी ने पाया, जिन्होंने सब को छोड़कर श्री राम जी के चरणों में मन को लगाया। मेरा जन्म तो श्री राम जी के वन जाने के निमित्त हुआ, मैं अभागा मिथ्या पछताता हूँ। आपनि दारुण दीनता, कहूँ सबहि सिरुनाय। देखें बिनु रघुनाथ पद, जिय कै जरनि न जाय। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। सबको सिर नवाकर अपनी दारुण दीनता कहता हूँ कि रामचंद्र जी के चरणों के देखे बिना मेरे जी की जलन नहीं जावेगी। आन उपाऊ मोह नहीं सूझा, को जिय कै रघुबर बिनु बूझा। एक ही आंक इहै मन माही, प्रात काल चलिहूँ प्रभु पाही। दूसरा उपाय मुझे नहीं सूझता। रामचंद्र जी के बिना और कौन मेरे जी की बात को जान सकता है। मेरे मन में एक यही निश्चय है कि प्रातःकाल प्रभु रामचंद्र जी के पास चल दूंगा। यद्यपि मैं अनभल अपराधी, भय मोहि कारण सकल उपाधि। तद्यपि शरण सन्मुख मोहि देखी, क्षमि सब करिहहि कृपा विशेषी। यद्यपि मैं खोटा अपराधी हूँ, मेरे ही कारण सब उपद्रव हुए हैं, तो भी शरण जाने पर सन्मुख देखकर सब अपराध क्षमा करके वे मुझ पर विशेष दया करेंगे। सील सकुच सठि सुरल सुभाऊ, कृपा स्नेह सदन रघुराऊ। अरिहुक अनभल कीन्ह न रामा, मैं शिशु सेवक यद्यपि बामा। क्योंकि रामचंद्र जी शील, संकोच, सुंदर, सीधे स्वभाव, कृपा व स्नेह के स्थान हैं। राम जी ने शत्रु के साथ भी बुराई नहीं की, फिर मैं तो बालक हूँ, यद्यपि उनके प्रतिकूल हूँ। तुम पै पाँच मोर भल मानी, आयसु आशीष देह सुबानी। जेहि सुनि बिनय मोहि जनु जानी, आवहि बहुरी राम रजधानी। आप भी मेरी भलाई मानकर मधुर वाणी से आज्ञा देकर आशीर्वाद दीजिए कि जिससे वे मेरी प्रार्थना सुने और मुझे अपना दास जानकर फिर अपनी राजधानी को लौट आवें। यद्यपि जन्म कुमातु तें, मैं सठ सदा सदोष। आपन जान न त्यागी हहीं, मोहि रघुबीर भरोस। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। मेरा जन्म यद्यपि कुमाता से हुआ है और मैं सदैव दुष्ट और दोष युक्त भी हूँ, तथापि श्री राम जी मुझे अपना दास जानकर नहीं त्यागेंगे, यह मुझे भरोसा है। भरत बचन सब कह प्रिय लागे, राम स्नेह सुधा जन पागे। लोग वियोग विषम विष दागे, मंत्र सबीज सुनत जन जागे। भरत जी के वचन सबको ऐसे प्यारे लगे मानो
राम जी के प्रेम रूपी अमृत में डूबे हुए हैं। सब लोग रामचंद्र जी के वियोग रूपी कठिन विष से जले हुए थे। वे मानो बीज सहित मंत्र सुनते ही जाग उठे। मातु सचिव गुरपुर नर नारी, सकल स्नेह बिकल भय भारी। भरतहि कहहि सराहि सराही, राम प्रेम मूरति तन आही। माता, मंत्री, गुरु और पुरी के नर नारी स्नेहवश विह्वल हो गए। भरत जी की बढ़ाई कर करके वे सब कहने लगे कि भरत जी का शरीर मानो श्री राम प्रेम की साक्षात मूर्ति है। तात भरत अस काहे न कहहु, प्राण समान राम प्रिय अहहु। जो पावरु अपनी जड़ताई, तुम्हें सुगाई मातु कुटिलाई। हे प्रिय भरत जी, आप ऐसा क्यों न कहेंगे? आप राम जी को प्राण प्यारे हैं, जो नीच मूर्खता से माता की कुटिलता का तुम पर संदेह करेगा। 66 कोटिक पुरुष समेता, बसिहि कलप सत नरक निकेता। अहि अघ अवगुण नहीं मन गहई, हरई गरल दुख दारिद दहई। वह मूर्ख करोड़ों पुरखों समेत 100 कल्पों तक नरक कुंड में वास करेगा। सांप की मणि सांप के विष और पाप को ग्रहण नहीं करती, वरन वह विष और दुख दरिद्र को दूर करती है। अवश्य चलिए बन राम जहाँ, भरत मंत्र भल कीन्ह। शोक सिंधु बूढ़त सबही, तुम अवलंबन दीन। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। हे भरत, राम जी के पास वन को अवश्य चलिए। आपने भला विचारा है। आपने शोक समुद्र में डूबते हुए हम सबको सहारा दे दिया। भा सब के मन मोद न थोरा, जनु घन धुनि सुनि चातक मोरा। चलत प्रात लखि निर्नौ नीके, भरत प्राण प्रिय भे सब ही के। सबके मन में बड़ा ही आनंद हुआ, जैसे मेघ की गर्जना सुनकर पपीहा और मोरों का मन आनंदित होता है। प्रातः काल चलने का सुंदर निश्चय सुन भरत जी सब ही को प्राण प्रिय हो गए। मुनि ही बंदी भरत ही सिरुनाई, चले सकल घर विदा कराई। धन्य भरत जीवन जग माही, शील स्नेह सराहत जाही। मुनि की वंदना कर और भरत जी को सिर नवाकर सब लोग विदा मांग अपने अपने घर चले। जगत में भरत जी का जीवन धन्य है। इस प्रकार भरत जी के शील व प्रेम की सराहना करते हुए वे जा रहे हैं। कहीं परस पर भाबड़ काजू, सकल चले कर साजहि साजू। जेहि राखहि रघु घर रखवारी, सो जानै जनु गर्दन मारी। वे परस्पर कहते हैं कि बड़ा काम हो गया। सब चलने की तैयारी करने लगे। घर की रखवाली के लिए जिसे रखना चाहते हैं वही जानता है कि मेरी गर्दन मार दी। को कह रहन कहिए नहीं काहू, को न चहई जग जीवन लाहू। कोई कहने लगे कि किसी से रहने के लिए मत कहो, जगत में जन्म लेने के फल को कौन नहीं पाना चाहता। जरऊ सो संपत्ति सदन सुख, सुहृद मातु पितु भाई। सन्मुख होत जो राम पद, करे न सहस सहाय। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। वह संपदा, घर, सुख, मित्र, माता, पिता, भाई जल जाएं जो रामचंद्र जी के चरणों के सन्मुख होने में हंसते हुए सहायता ना करें।
घर घर साजहि बाहन नाना, हर्ष हृदय पर भात पयाना। भरत जाई घर कीन्ह विचारू, नगरु बाज गज भवन भंडारू। लोग घर घर अनेक प्रकार की सवारियां सजाने लगे, मन में प्रसन्न हैं कि सवेरे चलेंगे। भरत जी ने विचार किया कि नगर, घोड़े, हाथी, महल, खजाना, संपत्ति सब रघुपति कै आही। जौं बिनु जतन चलौं तजिताही, तौं परिणाम न मोर भलाई। पाप शिरोमणि साईं दुहाई। सब संपदा रामचंद्र जी की है, यदि इसकी व्यवस्था किए बिना इसे छोड़कर चला जाऊं तो अंत में मेरे लिए भलाई नहीं है, क्योंकि स्वामी का द्रोह सब पापों में शिरोमणि है। करई स्वामी हित सेवक सोई, दूषण कोटि देई कि न होई कि न कोई। अस विचार सुचि सेवक बोले, जे सपने हूँ निज धर्म न डोले। सेवक वही है जो स्वामी का हित करे, चाहे कोई करोड़ों दोष दे। भरत जी ने मन में ऐसा विचार कर विश्वासी सेवकों को बुलाया, जो सपने में भी धर्म से नहीं डिगे थे। कह सब मरम धर्म भल भाषा, जो जहि लायक सो तहि राखा। कर सब जतन राखी रखवारे, राम मातु पहि भरत सिधारे। भरत जी उन सब को सब भेद समझाकर धर्म का उपदेश दिया और जो जिस लायक था उसे वहीं रख दिया। सब उपाय से प्रबंध कर रखवारों को रखकर भरत जी राम जी की माता के पास गए। आरत जननी जान सब, भरत स्नेह सुजान। कहेउ बनावन पालकी, सजन सुखासन जान। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। सब माताओं को दुखित जानकर प्रेम के सुजान भरत जी ने पालकी तैयार करने और सुख पाल सजाने को कहा। चक चक्की जिमिपुर नर नारी, चहत प्रात उर आरत भारी। जागत सब निसि भयउ बिहाना, भरत बुलाए सचिव सुजाना। नगर के नर नारी सब चकवे की भांति व्याकुल होकर चाहने लगे कि सवेरा हो। सबको रात भर जागते जागते सवेरा हो गया। तब भरत जी ने चतुर मंत्रियों को बुलाया। कहेउ लेहु सब तिलक समाजू, बनहि देव मुनि राम ही राजू। बेग चलहु सुनि सचिव जोहारे, तुरत तुरग रथ नाग संवारे। और बोले, राज तिलक का सब सामान ले चलो, वन में ही मुनि रामचंद्र जी को राज्य देंगे, जल्दी चलो। यह सुनकर मंत्रियों ने प्रणाम किया और तुरंत घोड़े, रथ, हाथी सजाकर तैयार किए। अरुंधति अरु अग्नि समाऊ, रथ चढ़ी चले प्रथम मुनि राऊ। विप्र वृंद चढ़ी बाहन नाना, चले सकल तप तेज निधाना। अरुंधति और अग्निहोत्र के लिए सामग्री लेकर मुनिराज वशिष्ठ जी सबसे पहले रथ पर चढ़कर चले। फिर तप और तेज के निधान सब ब्राह्मणों के समूह अनेक सवारियों पर चढ़कर चले। नगर लोग सब सज सज जाना, चित्रकूट कह कीन्ह पयाना। शिबिका सुभग न जाहि बखानी, चढ़ चढ़ चलत भई सब रानी। नगर के सब लोग सवारियां सजा सजा कर चित्रकूट को चले, जिनकी सुंदरता का बखान नहीं किया जा सकता। ऐसी सुंदर पालकियों में चढ़कर सब रानियां चलीं।
सौंपी नगर सुचि सेवकनि, सादर सकल चलाय। सुमिर राम सिय चरण तब, चले भरत दो भाई। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। विश्वासी सेवकों को नगर सौंपकर आदर के साथ सबको आगे चलाकर भरत शत्रुघ्न दोनों भाई श्री सीताराम जी के चरणों का स्मरण करके चले। राम दरस बस सब बर नारी, जनु करि करिनि चले तकि बारी। बंसिय राम समुझ मन माही, सानुज भरत पया देहि जाही। सब नर नारी राम जी के दर्शन के निमित्त ऐसे चले मानो प्यासे हाथी हथनी जल को देखकर चले हों। मन में श्री सीताराम जी को वन में समझकर छोटे भाई शत्रुघ्न समेत भरत जी पैदल ही चले। देख स्नेहु लोग अनुरागे, उतरी चले है गए रथ त्यागे। जाई समीप राखी निज डोली, राम मातु मृदु बानी बोली। उनका प्रेम देखकर सब लोग स्नेह में मग्न हो गए और अपने अपने हाथी रथ छोड़कर पैदल चलने लगे। तब भरत जी के पास आकर डोली रखवाकर राम जी की माता कोमल वाणी से बोली। तात चढ़हु रथ बलि महतारी, होई है प्रिय परिवार दुखारी। तुम्हरे चलत चलहि सब लोकु, सकल शोक कृष नहीं मग जोगु। हे पुत्र, माता बलैयाँ लेती है, रथ पर चढ़कर चलो, नहीं तो परिवार दुखी होगा। तुम्हारे पैदल चलने से सभी पैदल चलेंगे, सब दुख से दुबले हो रहे हैं, पैदल रास्ते के योग्य नहीं हैं। सिर धरि बचन चरण सिरुनाई, रथ चढ़ चले चलत भय दो भाई। तमसा प्रथम दिवस करि बासु, दूसर गोमति तीर निवासु। माता कौशल्या की आज्ञा सिर पर चढ़ाकर उनके चरणों में शीश नवाकर दोनों भाई रथ पर चढ़कर चले। तमसा नदी के किनारे पहले दिन निवास करके दूसरे दिन गोमती नदी के तट पर वास किया। पय आहार फल असन एक, निसि भोजन एक लोग। करत राम हित नेम व्रत, परिहरि भूषण भोग। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। कोई दूध ही पीते, कोई फलाहार करते और कोई रास्ते में एक ही बार भोजन करते हैं। भूषण और भोग विलास को छोड़कर रामचंद्र जी के निमित्त वे लोग नेम और व्रत करने लगे। सही तीर बसी चले बिहाने, श्रृंग बेरपुर सब नियराने। समाचार सब सुने निषादा, हृदय विचार करई सब इषादा। सई नदी के किनारे रहकर भोर होते ही चले और सब श्रृंगबेरपुर के निकट पहुँचे। सब समाचार निषाद राज ने सुने तो दुखी होकर अपने हृदय में विचार करने लगा। कारण कवन भरत बन जाही, है कछु कपट भाव मन माही। ज्यों पै जिय न होति कुटलाई, तो कत लीन संग कटकाई। जिस कारण से भरत जी वन को जाते हैं, मन में कुछ कपट भाव है। यदि मन में कुटिलता ना होती तो साथ में सेना लेकर क्यों आते। जानहि सानुज राम ही मारी, करऊं अकंटक राज सुखारी। भरत न राजनीति उर आनी,
तब कलंक अब जीवन हानि। जानते हैं कि लक्ष्मण समेत राम को मारकर सुख से निष्कंटक राज्य करेंगे। भरत ने हृदय में राजनीति का विचार नहीं किया। तब तो कलंक ही लगा था, अब जीवन की हानि भी है। सकल सुरासर जुरहि जुझारा, राम ही समर न जीत निहारा। का आचरज भरत अस करही, नहीं बिष बेल अमिये फल फरही। संपूर्ण देवता व राक्षस मिलकर युद्ध करें तो भी समर में रामचंद्र जी को जीतने वाला कोई नहीं है। भरत जी ऐसा करें तो आश्चर्य ही क्या है। विष की बेल में अमृत फल नहीं लगते। अस विचार गुह ज्ञाति सन, कहु सजग सब हो। हथवान सहु बोरहु तरनी, कीजिए घाटा रोहु सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। ऐसा विचार कर गुह ने अपनी जाति वालों से कहा कि लोगों सावधान हो जाओ, पतवारों को नावों सहित डुबा दो और सब घाट बंद कर दो। होहु संजोइल रोकहु घाटा, ठाटहु सकल मरै के ठाटा। सन्मुख लोह भरत सन लेऊं, जियत न सुर सरि उतरन देऊं। सुसज्जित होकर सब घाटों को रोक दो और मरने के सब साज सजा लो। मुकाबला करके भरत से युद्ध करूंगा और जीते जी गंगा जी के पार नहीं उतरने दूंगा। समर मरन पुनि सुर सरि तीरा, राम काजु छन भंगु शरीरा। भरत भाई नृपु मैं जन नीचू, बड़े भाग असी पाये मीचू। समर में मरना, फिर गंगा जी के किनारे, राम काज के निमित्त क्षण भंगुर शरीर, भरत राजा और रामचंद्र जी के भाई, और मैं नीच सेवक हूँ। बड़े भाग्य से ऐसी मृत्यु मिलती है। स्वामी काज करिहऊँ रन रारी, जस धवलिहऊँ भुवन दस चारी। तजऊँ प्राण रघुनाथ निहोरें, दुहूँ हाथ मुद मोदक मोरें। स्वामी के कार्य के लिए रण में लड़ाई करूँगा और 14 भुवन धवल यश से उज्ज्वल कर दूंगा। श्री राम जी के निमित्त प्राण त्याग दूंगा। मेरे दोनों हाथों में आनंद के लड्डू हैं। साधु समाज न जाकर लेखा, राम भगत महु जासु न रेखा। जाए जियत जग सो मही भारू, जननी जौबन बिटप कुठारू। साधु समाज में जिसका सम्मान नहीं है, वह राम जी के भक्तों में जिनकी गिनती नहीं है, वह जगत में पृथ्वी का भार होकर व्यर्थ ही जीता है। वह यौवन को काटने के लिए कुल्हाड़ी है। विगत विषाद निषाद पति, सबहि बढ़ाई उचाहु। सुमिर राम मागेउ तुरत, तरकस धनुष सनाहु। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। फिर दुख को दूर कर निषाद राज ने सबका उत्साह बढ़ाया और रामचंद्र जी का स्मरण कर अपना तरकश, धनुष और बख्तर बांधा। बेगहु भाईहु सजहु संजोऊ, सुनि रजाई कदराई न को। भले ही नाथ सब कहीं सहर्षा, एक ही एक बढ़ावई करशा। और कहा, हे भाइयों, जल्दी से लड़ाई का सामान सजाओ। मेरी आज्ञा सुनकर कोई मन में नहीं डरना। वे सब प्रसन्न होकर बोले, हे नाथ, बहुत अच्छा,
वे आपस में एक दूसरे का जोश बढ़ाने लगे। चले निषाद जोहारी जोहारी, सूर सकल रन रुचैरारी, सुमिर राम पद पंकज पनही, भाथी बांधी चढ़ाई अनहि धनही। प्रणाम कर कर के सब निषाद चले। सब शूर हैं, युद्ध में लड़ना अच्छा लगता है। रामचंद्र जी के चरण अरविंदों की पनही को स्मरण कर वे सब तरकस बांधकर धनुष चढ़ाने लगे। अंगरि पहिरि कूढ़ि सिर धरही, फरसा बांस सेल सम करही, एक कुशल अति ओढ़न खाड़े, कूदहि गगन मनहु छिति छाड़े। कवच पहनकर सिर पर लोहे के टोप रख लिए, फरसा, बल्लम और बर्छी आदि को ठीक करने लगे। उनमें कोई तलवार चलाने में बड़े ही निपुण हैं, मानो पृथ्वी छोड़कर आकाश में कूदते हैं। निज निज साज समाज बनाई, गुहराऊ तहि जो हारे जाई, देख सुभट सब लायक जाने, लय लय नाम सकल सन्माने। अपना अपना साज और टोली बनाकर निषाद राज को जुहार की। योद्धाओं को देख सबको योग्य जानकर उन सब का नाम ले लेकर गुह ने सबका आदर किया। भाईहू लावहु धोख जनी, आजु काज बड़ मोहे, सुन सरोष बोले सुभट, वीर अधीर न होहि सियावर राम। जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। और कहा, हे भाइयों, धोखा ना लाना, आज मेरा बड़ा काम है। यह सुनकर वे योद्धा बड़े रोष के साथ बोले, हे वीर, अधीर मत हो। राम प्रताप नाथ बल तोरे, करहि कटक बिनु भट बिनु घोरे, जीवत पाऊ न पाछे धरही, रुंड मुंड मय मेदिनी करही। हे नाथ, रामचंद्र जी के प्रताप और आपके बल से हम लोग भरत जी की सेना को बिना योद्धा और बिना घोड़ों की कर देंगे। जीते जी पांव पीछे न धरेंगे, रणभूमि को रुंड मुंडों से भर देंगे। दीख निषाद नाथ भल टोलू, कहु बजाऊ जुझाऊ ढोलू, इतना कहत छींक भई बाएं, कहु सगुनी अन्न खेत सुहाए। निषाद राज ने वीरों की टोली देखकर कहा, जुझाऊ ढोल बजाओ। इतना कहते ही बाईं ओर छींक हुई। तब शकुनियों ने कहा कि छींक शुभ स्थान में हुई है। बूढ़ एक कह सगुन बिचारी, भरतहि मिलिए न होई है रारी, राम ही भरत मनावन जाही, सगुन कहई अस विग्रहु नाही। एक बूढ़ा शकुन विचार कर बोला, भरत जी से मिलिए, लड़ाई नहीं होगी। भरत जी राम जी को मनाने जा रहे हैं। शकुन ऐसा कहता है कि विरोध नहीं है। सुनि गुह कहई नीक कह बूढ़ा, सहसा कर पछताहि बिमूढ़ा, भरत सुभाऊ शील बिन बूझें, बड़ी हित हानि जान बिन जूझें। यह सुन गुह बोला, यह बूढ़ा ठीक कहता है। मूर्ख लोग बिना सोचे एकाएक काम करके पछताते हैं। भरत जी के शील स्वभाव को बिना समझे व बिना जाने लड़ाई करने में हित की बड़ी हानि होगी। गहु घाट भट समिति सब, लेउ मरम मिल जाय, बूझ मित्र अति अरि मध्य गति, तस तब करिहूँ आय सियावर राम। जय जय राम।
मेरे प्रभु राम जय जय राम। अतः तुम सब मिलकर घाटों को जा घेरो, मैं भरत जी से मिलकर उनका भेद लाता हूँ। मित्र, शत्रु और उदासीन भाव से पूछकर तब वैसा ही उपाय करूँगा। लखब स्नेह सुभाएं सुहाएं, बैरु प्रीति नहीं दुरई दुराएं। अस कहि भेंट सजोवन लागे, कंद मूल फल खग मृग मागे। मैं भरत जी के भले स्वभाव से ही उनके प्रेम को जान लूँगा, क्योंकि बैर और प्रेम छिपाने से नहीं चुपते। ऐसा कह गुह भेंट के लिए साज सजाने लगा। उसने कंद, मूल, फल, पक्षी व मृग मंगाए। मीन पीन पाठीन पुराने, भरी भरी भार कहारन आने। मिलन साजु सज मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन शुभ पाए। मोटी और पुरानी मछलियों के भार भर कर कहार ले आए। सब सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक सुंदर शकुन हुए। देखी दूरि तें कहि निज नामू, कीन्ह मुनि सही दंड प्रणामू। जानी राम प्रिय दीन्हि असीसा, भरतहि कहु बुझाई मुनीसा। गुह ने मुनिराज को देखकर दूर से ही अपना नाम बतलाकर दंडवत प्रणाम किया। राम प्रिय जानकर मुनीश्वर ने आशीर्वाद दिया और भरत जी से समझा कर कहा कि यह राम जी का मित्र है। राम सखा सुनि संदन त्यागा, चले उतरि उमगत अनुरागा। गाँव जाति गुह नाऊ सुनाई, कीन्ह जोहारु माथ महिलाई। भरत जी ने उसे श्री राम जी का सखा सुनकर रथ से उतर पड़े और प्रेम से उमंगते हुए चले। निषादपति गुह ने अपना गांव, जाति व नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा नवाकर प्रणाम किया। करत दंडवत देखित ही, भरत लीन उरलाय। मनहु लखन सन भेंट भई, प्रेम न हृदय समाय। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। दंडवत करते देखकर भरत जी ने उठाकर उसे छाती से लगा लिया। प्रेम हृदय में नहीं समाता, मानो लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। भेंटत भरत ताहि अति प्रीति, लोग सिहाहि प्रेम कै रीति। धन्य धन्य धुनि मंगल मूला, सुर सराहि तेहि बरिसहि फूला। भरत जी उससे बड़ी प्रीति से मिले। प्रेम की रीति को देखकर सब लोग बढ़ाई करने लगे। मंगल की मूल धन्य धन्य की ध्वनि होने लगी। सब देवता उसकी प्रशंसा करके फूल बरसाने लगे। लोक वेद सब भांति ही नीचा, जासु छाह छुई ले ये सींचा। तेहि भरी अंक राम लघु भ्राता, मिलत पुलक परिपूरित गाता। जो लोक और वेदों में सभी प्रकार से नीच है, जिनकी छाया भी छू जाने से स्नान करना चाहिए, उससे गोद भरकर रामचंद्र जी के छोटे भाई भरत जी पुलकित शरीर से मिले। राम राम कहि जे जमुहाही, तिन्है न पाप पुंज समुहाही। यह तो राम लाई उरलीन्हा, कुल समेत जग पावन कीन्हा। जो लोग राम राम कहकर जम्भाई लेते हैं, पापों के समूह उनके सामने भी नहीं आते। इसे तो श्री राम जी ने छाती से लगा लिया और जगत में कुल समेत पवित्र कर दिया। करम नास जल सुर सरि परई, तेहि को कहु शीस नहीं धरई।
उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। कर्मनाशा नदी का भी जल यदि गंगा जी में पड़ जाए तो कहो कौन उसे सिर पर नहीं चढ़ाता। उल्टा नाम मरा मरा जपने से वाल्मीकि मुनि ब्रह्म के समान हो गए, इसे जगत जानता है। स्वपच सबर खस जमन जढ़, पावर कोल किरात। राम कहत पावन परम, होत भुवन विख्यात। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मूर्ख, चांडाल, शवर, खस, यवन, नीच, कोल व भील आदि राम नाम कहते ही बड़े पवित्र और जगत प्रसिद्ध हो जाते हैं। नहीं अचिरज जुग जुग चले आई, केहि न दीन ही रघुबीर बढ़ाई। राम नाम महिमा सुर कहहीं, सुनि सुनि अवध लोग सुख लहहीं। इसमें कुछ आश्चर्य नहीं है, युग युग से यही रीति चली आई है। रघुनाथ जी ने जिसे बढ़ाई नहीं दी, इस प्रकार देवता राम नाम का महात्म्य कहने लगे, सुनकर अवधवासी सुख पाने लगे। राम सखहि मिली भरत सप्रेमा, पूछी कुशल सुमंगल खेमा। देखि भरत कर शील स्नेहु, भाव विषाद तेहि समय विदेहु। राम सखा गुह से सप्रेम मिलकर भरत जी ने कुशल क्षेम पूछी। भरत जी का शील और स्नेह देखकर उस समय निषाद राज विदेह हो गया, अपने देह की सुध बुध भूल गया। सकुच स्नेहु मोद मन बाढ़ा, भरतहि चितवत एकटक ठाड़ा। धर धीरज पद बंदी बहोरी, विनय सप्रेम करत कर जोरी। इसके मन में संकोच, स्नेह और आनंद इतना बढ़ गया कि वह टकटकी लगाकर भरत जी को देखता हुआ खड़ा रहा। फिर धीरज धरकर भरत जी के चरणों में प्रणाम कर स्नेह से हाथ जोड़कर स्तुति करने लगा। कुशल मूल पद पंकज देखी, मैं तिहु काल कुशल निज लेखी। अब प्रभु परम अनुग्रह तोरे, सहित कोटि कुल मंगल मोरे। कुशल के मूल आपके चरणारविंदों के दर्शन कर मैंने तीनों कालों में अपनी कुशल समझ ली। हे प्रभु, अब आपकी पूर्ण कृपा से करोड़ों कुलों सहित मेरा कल्याण है। समुझि मोर करतूत कुल, प्रभु महिमा जिय जोय। जौ न भजई रघुबीर पद, जग विधि वंचित सोई। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। अपना वंश और कर्म देखकर और प्रभु की महिमा को जी में विचार कर मैंने समझ लिया कि जो रामचंद्र जी के चरणों का भजन नहीं करता, वह संसार में ब्रह्मा जी द्वारा ठगा गया है। कपटी कायर कुमति कुजाति, लोक वेद बाहिर सब भांति। राम कीन्ह आपन जब हीते, भयउ भुवन भूषण तब हीते। मैं कपटी, कायर, कुबुद्धि व कुजाति हूँ और सब प्रकार से लोक और वेद से बाहर हूँ, परंतु जब से मुझे श्री रामचंद्र जी ने अपनाया है, तभी से मैं लोक का भूषण हो गया हूँ। देखि प्रीति सुनि विनय सुहाई, मिलऊ बहोरी भरत लघु भाई। कहे निषाद निज नाम सुबानी, सादर सकल जोहारी रानी। निषाद राज का स्नेह देखकर और सुंदर विनती सुनकर लक्ष्मण जी के छोटे भाई शत्रुघ्न उससे मिले। फिर निषाद राज ने अपना नाम कहकर
मधुर वाणी से सादर सब रानियों को प्रणाम किया। जानि लखन सम देहि असीसा, जियहु सुखी 100 लाख बरीसा। निरखि निषादु नगर नर नारी, भये सुखी जन लखन निहारी। वे उसे लक्ष्मण के समान जानकर आशीर्वाद देने लगीं कि तुम सुख से 100 लाख वर्षों तक जियो। नगर के नर नारी निषाद राज को देखकर ऐसे सुखी हुए मानो लक्ष्मण जी को देख लिया हो। कहहि लहेउ एहि जीवन लाहू, भेंटेउ राम भद्र भरि बाहू। सुनि निषाद निज भाग बढ़ाई, प्रमुदित मन लई चले उलेवाई। सब कहते हैं कि जीवन का लाभ तो इसी ने पाया है जिसे मंगलमय रामचंद्र जी ने भुजा पसार कर गले से लगाया है। निषाद अपने भाग्य की बढ़ाई सुनकर आनंदित हो सबको साथ लिवा ले चला। सनकारे सेवक सकल, चले स्वामी रुख पाई। घर तरु तर सर बाग बन, बास बनाए नहीं जाय। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। उसने सेवकों को इशारा कर दिया। वे स्वामी का रुख समझकर चले और उन्होंने ठहरने के लिए घरों में, वृक्षों के नीचे, तालाब के किनारे, बाग और बगीचों में स्थान बना दिए। राम।